हेलो किड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे वाटर एनिमल्स नेम, जलीय जीवों का नाम। इधर देखिए हमारे जलीय जीव हैं। यह है कछुआ, यह है केकड़ा, यह है मछली, यह है मगरमच्छ, यह है मेढक। चलिए अब हम लोग इनके मीनिंग को लिखेंगे। टर्टल, TURTLE। टर्टल, टर्टल मीन्स कछुआ। नेक्स्ट है क्रैब, CRAB। क्रैब, क्रैब मीन्स केकड़ा। नेक्स्ट है फिश, FISH। फिश, फिश मीन्स मछली। नेक्स्ट है क्रोकोडाइल, CROCODILE। क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल मीन्स मगरमच्छ। नेक्स्ट है फ्रॉग, FROG। फ्रॉग, फ्रॉग मीन्स मेढक। बच्चों, यह था जलीय जीवों का नाम। अगले वीडियो में हम लोग फ्रूट्स नेम सीखेंगे।